अस्सलाम वालेकुम। चाँद अज़ीज़ यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक नाज़रीन हैरत रिमू पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफ़ा, बारिशों की सूरत हाल की वजह से पानी में इजाफ़ा हो रहा है और हैरत रिमू के इर्द गिर्द जो बन बनाए गए थे पानी उसमें दाखिल हो रहा है और जो इर्द गिर्द बन के अंदर रिहायशी थे उनको नकल मकानी करने पर मजबूर किया जा रहा है। और इसमें आप देख सकते हैं कि हैरत रिमू के मकाम पर पानी बढ़ रहा है और इस वीडियो में सैलाब लोगों की फसलें भी बहा के साथ ले आए। और नाज़रीन, अगर बारिशों की सूरत हाल यही रहती है तो मज़ीद पानी के आने का ख़दशा है। हैरत रिमू पर सैलाब मुतवक्के है। नाज़रीन, हैरत रिमू पर तकरीबन 1992 और 2014 में भी ऊंचे दर्जे का सैलाब आया था और इसमें दर्जनों लोग घरों बेघर हुए थे और इस सैलाब की जद में आए थे। नाज़रीन, इस वक्त जो पानी की सूरत हाल है बिल्कुल वही नज़र आ रही है और फ़िलहाल अगर बारिशों का सिलसिला ये नहीं रुकता तो फिर पानी सैलाब हैरत रिमू के मकाम पर और गिरदनवा जितने भी हैं वहाँ मुतवक्के है। और नाज़रीन, इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि लोग जानवर लेकर एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो रहे हैं और नकल मकानी कर रहे हैं। नाज़रीन, इसमें आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं कि जिस तरह पानी की सिचुएशन है, सूरत हाल है, आप ये सारी देख सकते हैं।